रात काफी हो चुकी थी, लेकिन मोती सफेद सलेटी रंग का बहादुर बिल्ली अभी भी जागा हुआ था। पाटू, जो एक दुबला पतला मेहनती इंसान और रिक्शा चलाने वाला था, अपने पीले काले रिक्शे के पास जमीन पर बैठकर आराम कर रहा था। तभी गली के आखिर से किसी बूढ़ी औरत के धीमे रोने की आवाज आई। पाटू उठने ही वाला था, लेकिन सबसे पहले मोती दौड़कर आवाज की तरफ गया। वहाँ एक बूढ़ी औरत गिर पड़ी थी, उसकी टोकरी से सब्जियां बिखर गई थी। मोती ने जोर से म्याऊं की आवाज की। पाटू तुरंत रिक्शा लेकर पहुंचा। छोटा भूरा पिल्ला भी दौड़कर औरत के पास जाकर चिपक गया। पाटू ने औरत को रिक्शे में बिठाया। मोती उसके पैरों के पास बैठ गया, जैसे कह रहा हो, हम हैं, तुम अकेली नहीं हो।